الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد رمضان کا مہینہ دعاؤں کا مہینہ ہے اور رمضان سے متعلق قرآن پاک میں جہاں پر آیات آئی ہیں انہی کے درمیان اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. تو اس سے ایک اشارہ یہ بھی ملتا ہے کہ رمضان کے دوران خوب دعائیں کرنا اور خوب عبادات کرنا یہ اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے. لہذا ہم نے کافی دنوں تک وہ درس جو دعا کے فضائل و مسائل سے متعلق تھا چل رہا تھا اس کو ہم ایک بار پھر شروع کر رہے ہیں. اور جیسا کہ ہم نے اس میں ذکر کیا تھا کہ امام نووی رحمہ اللہ کی کتاب ریاض الصالحین سے کتاب الدعوات کی احادیث کو ہم نے اس میں اختیار کیا ہے اور اسی کی شرح اور اسی کے معانی و مفاہیم کے بیان میں یہ درس رہا ہے. تو ہم جہاں تک پہنچ چکے تھے اس کے آگے آج سے پھر یہ درس شروع کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں ہر جگہ مفید اور ثمرآور بنائے. آج باب ہے باب فضل الدعاء بظہر الغیب, کسی کے پیٹھ پیچھے اس کی غیر حاضری میں اس کے لیے غائبانہ دعا کرنے کی فضیلت کا بیان. آپ کا وہ مسلمان بھائی, آپ کا وہ قریبی, آپ کا وہ دوست جو آپ کے سامنے موجود نہیں ہے اور نہ ہی اس نے آپ سے دعا کا مطالبہ کیا ہے, کسی دعا کے مطالبے کے بغیر آپ یوں ہی اس کی محبت میں, اس کی خیرخواہی میں, اس کے لیے اس کے پیٹھ پیچھے اسے اطلاع دیے بغیر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اس کے معاملات کو آسان فرما دے, یا اللہ اس کے مال و اولاد میں برکت عطا فرما, یا اللہ اسے صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھ, یا اللہ اسے جنت کے اعمال کی توفیق عطا فرما, یا اللہ اسے جہنم کے اعمال سے محفوظ فرما لے, یا اللہ اسے توبہ اور استغفار کی توفیق دے دے. اس طرح کی بے شمار دعائیں جو آپ اپنے مسلمان بھائی کے پیٹھ پیچھے اس کی اطلاع کے بغیر اور اس کی طلب کے بغیر آپ کر سکتے ہیں, اس کی کیا فضیلت ہے, اس کا کیا اجر و ثواب ہے اور اس کی شرعی حیثیت کیا ہے, آج ہم اسے دیکھیں گے. اس سلسلے میں قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَالَّذِينَ جَاءُوا مِن بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا. یہ سورہ حشر کی آیات ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال فے کے مستحقین کا ذکر کیا ہے. ایک ہوتا ہے مال غنیمت اور ایک ہوتا ہے مال فے. مال غنیمت جو جنگ کرنے کے بعد دشمنوں سے حاصل ہو, اور مال فے جو جنگ کے بغیر اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو عطا فرما دے. تو اس مال فے میں کس کا کس کا حصہ ہے؟ اللہ تعالی نے اس میں فرمایا پہلے نمبر پہ للفقراء المهاجرین الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئک هم الصادقون. اس مال فے میں ان غریب مہاجروں کا حصہ ہے جنہیں اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے بے دخل کر دیا گیا, جو اللہ کے
फजल की तलाश में और अल्लाह की रजामंदी की तलाश में रहा करते हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल की मदद के लिए अपने आप को लगाए हुए हैं, मदद करते हैं, जो सच्चे हैं अपनी बात में, जो सच्चे लोग हैं। तो ये पहला तबका अल्लाह ताला ने पहली सिंफ जिक्र किया जो माले फे के मुस्तहिक हैं। उसके बाद दूसरी सिंफ जिक्र किया, والذين تبوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون। कि वो लोग जिन्होंने दार हिजरत को अपना ठिकाना बनाया और जो जिन्होंने ईमान को अपने दिलों में ठिकाना दिया, यानी अंसार, पहले नंबर पे अल्लाह ने मुहाजिरीन सहाबा का जिक्र किया, माले फ़ै में जो हकदार हैं, उसके बाद अंसार का जिक्र किया और उनके बारे में अल्लाह ने शहादत दी। ये अल्लाह की गवाही है कि वो अपने पास हिजरत करके आने वालों मुसलमानों से मोहब्बत करते हैं, मुहाजिर सहाबा से वो मोहब्बत रखते हैं और अपने दिलों में वो जो कुछ उन्हें दिया जाए उसके बारे में किसी किस्म की हाजत महसूस नहीं करते, और वो लोग तो ईसार करने वाले हैं, अगरचे वो खुद जरूरतमंद हों, मोहताज हों, लेकिन वो अपने ऊपर दूसरों को तरजीह देते हैं, ईसार करते हैं। और जो शख्स अपने नफ्स की बखीली से बचा लिया गया तो यही लोग कामयाब हैं। तो अल्लाह ताला ने माले फैके का पहला हकदार गरीब मुहाजिरीन को करार दिया, उसके बाद दूसरा हकदार अंसार सहाबा को करार दिया, उसके बाद तीसरे नंबर पे अल्लाह ताला ने माले फ़ै के हकदारों का जिक्र किया तो फरमाया वल्लज़ीन जाउ मिन बादिहिम, और जो अंसार और मुहाजिरीन के बाद आए, यकूलून रब्बना ग़फिर लना वल इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, वो दुआ करते हुए कहते हैं कि या अल्लाह हमारी मग़फ़रत फरमा दे, हमारी बख्शिश फरमा दे, और जो हमसे पहले ईमान के साथ गुजर चुके हैं। तो बाद में ये लोग आए, किसके बाद में आए, मुहाजिरीन और अंसार सहाबा के बाद में आए। तो इनसे पहले गोया कौन से गुजर चुके, सहाबे किराम गुजर चुके हैं, जो इस उम्मत के सबसे पहले सलफ हैं, सलफ सालहीन में अव्वल नंबर पर सहाबे किराम अंसार और मुहाजिरीन हैं। तो जो लोग अपने सलफ के लिए दुआ करते हैं, सहाबे किराम को दुआ करते हुए रजी अल्लाह अनहुम कहते हैं, उनके लिए माले फ़ै में हिस्सा है। तो अल्लाह ताला ने माले फ़ै में ये तीन सिंफ जिक्र किया, गोया एक शर्त लगा दी कि माले फ़ै में सहाबा के बाद जो लोग आए और सहाबा को रज़ी अल्लाह अन्हुम कहें, सहाबा के लिए दुआएं करें, सहाबा के ईमान को तस्लीम करें, सहाबा को बुरा भला ना कहें, तो उनको माले फ़ै में हिस्सा मिलेगा। माले फ़ै ये मुसलमानों के बैतुल माल में जाता है और मुसलमानों के बैतुल माल में मुसलमानों का हिस्सा होता है। तो गोया वही लोग मुसलमान माने जाएंगे जो सहाबे किराम के लिए दुआ करते हैं, जो सहाबे किराम को रदी अल्लाह अन्हुम कहते हैं, और जो सहाबे किराम के ताल्लुक से अपने दिलों में किसी किस्म का कीना और बुग्ज नहीं रखते हैं। यहां पर आप देखें कि अल्लाह ताला ने यह बताया कि जो लोग अपनी भी बख्शिश की दुआ करते हैं और अपने उन मुसलमान भाइयों के लिए भी दुआ करते हैं जो उनसे पहले ईमान के साथ गुजर चुके हैं, तो गायबाना दुआ हुआ। तो गायबाना दुआ को की तरफ अल्लाह ताला ने रहनुमाई फरमाई है कि बाद में आने वाले अपने से पहले मुसलमानों के लिए गायबाना दुआ किया करें, गायबाना दुआ किया करें। तो ये अच्छे उनके अच्छे औसाफ और अच्छे अखलाक में से है। तो अहले ईमान के औसाफ में से ये है कि वो अपने से पहले ईमान के साथ गुजरे हुए लोगों के लिए दुआएं करते हैं, और जाहिर बात है कि ये गायबाना दुआ की एक शक्ल है। उसके बाद में कुरान मजीद की एक और आयत है जिसमें अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया वस्तगफिर लिज़म्बिका वलिल मुमिनीना वल मुमिनात, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस्तिगफार कीजिए, अल्लाह से बख्शिश तलब कीजिए, माफी तलब कीजिए, मग़फ़रत तलब कीजिए अपने गुनाहों की, और ईमान वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों के लिए भी आप इस्तिगफार कीजिए। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तिगफार का हुक्म दिया, खुद के इस्तिगफार के साथ अहले ईमान मर्दों और औरतों के इस्तिगफार का भी हुक्म दिया, और जाहिर बात है कि अहले ईमान कयामत तक आते रहेंगे तो सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मौजूद नहीं थे,
उसमें गायब थे। तो गोया गायबाना दुआ करने का हुक्म अल्लाह ताला की तरफ से है। और आप ये भी देखें कि जब आप अत्तहियात पढ़ते हैं तो अत्तहियात में आप दुआ करते हुए कहते हैं अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, हमारे ऊपर सलामती हो और अल्लाह के नेक बंदों पर सलामती हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखलाते हुए फरमाया कि जब कोई बंदा इस तरह की दुआ करता है कि अल्लाह अस्सलामु अलैना, हम पर सलामती हो, व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, और अल्लाह के नेक बंदों पर सलामती हो, तो जमीन व आसमान में अल्लाह के जितने नेक बंदे पाए जाते हैं सबको वो दुआ पहुंच जाती है। और जाहिर बात है बहुत सारे नेक बंदे हैं जो कि हमसे गायब हैं, हमारी नजरों से गायब हैं, कुछ तो हमें कभी नजर नहीं आते, जैसे फरिश्ते हैं हम उन पर ईमान रखते हैं नजर नहीं आते, जैसे जिन्नात हैं ईमान वाले जिन्नात हम उन्हें नहीं देखते, और इसी तरह से जो बहुत सारे इंसान भी हैं लेकिन वो हमारी नजरों से गायब हैं, तो सारे नेक बंदों को ये दुआ पहुंच जाती है। तो इस तरह से अल्लाह ताला ने गोया गायबाना दुआ के लिए हमारे लिए एक इंतजाम भी कर दिया है। अगर कोई सलाह की पाबंदी करता है, फर्ज पढ़ता है, सुन्नतें पढ़ता है, नवाफिल पढ़ता है, तो उसमें ये दुआ पढ़ता ही पढ़ता है अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, तो इस तरह से वो अल्लाह के नेक बंदों के लिए गायबाना दुआ कर लिया करता है। तो ये जो है बहुत अहम इबादत है, और गोया ये एक तरह से एक इंसान के सच्चे मुसलमान होने की निशानी है, क्योंकि सच्चे मुसलमान की निशानियों और ईमान के कमाल की एक अलामत अल्लाह ताला ने ये बताई है कि वो शख्स कामिल मोमिन नहीं हो सकता जो अपने लिए भी वही पसंद ना करे जो दूसरे के लिए पसंद करता है। हत्ता युहिब्बा लिअखी मा युहिब्बु लिनफ्सी, के यहां तक कि अपने भाई के लिए भी वही चीज पसंद ना करे जो खुद वो अपने लिए पसंद करता है। तो हम अपने लिए ये बात पसंद करते हैं कि हमारा भाई हमारे पीठ पीछे हमारा खैर ख्वाह हो और हमारी भलाई चाहे और हमारे लिए दुआएं करे, तो इसी तरह से हमें भी पीठ पीछे दूसरे की खैर ख्वाही करनी चाहिए, दूसरे के लिए दुआएं करनी चाहिए, दूसरे के लिए अल्लाह से खैर की तलब करना चाहिए, और इसी तरह से शर के हटाने की और बलाओं के हटाने की दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह अपने नेक बंदों को तो हर शर और मुसीबत और आफत से महफूज रख और हर तरह की नेमतों और खैर बरकत से नवाज दे। तो ये आपके सच्चे ईमान वाला होने की निशानी है, क्योंकि ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक कि कोई शख्स अपने मुसलमान भाई के लिए भी वही ना पसंद करे जो खुद अपने लिए पसंद करता है। तो अल्लाह ताला ने इसी तरह से अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में खबर देते हुए कुरान पाक में सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 41 में इरशाद फरमाया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की रब्बना गफिरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यकूमुल हिसाब, ऐ हमारे रब हमें बख्श दे, ऐ हमारे रब, ऐ मेरे रब मुझे बख्श दे, मुझे माफ कर दे और मेरे वालिदैन को माफ कर दे, और जिस दिन कयामत का दिन होगा हिसाबो किताब का दिन होगा या अल्लाह उस दिन तू अहले ईमान को भी माफ कर देना, तो उस दिन अहले ईमान को और मुझे और मेरे वालिदैन को सबके लिए। तो जाहिर बात है कुछ अहले ईमान इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने थे और कुछ अहले ईमान गायब थे, तो गोया गायबाना दुआ करना ये अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, गायबाना दुआ करना। आप किसी भाई के बारे में जानते हैं कि उसे शादी की जरूरत है, आप दुआ करें या अल्लाह उसके लिए शादी आसान कर दे। आप जानते हैं किसी भाई को कि वो गरीब और तंगदस्त है और कर्जदार है, आप दुआ करें या अल्लाह उसके कर्जे को दूर कर दे। आप अपने किसी मुसलमान भाई को जानते हैं कि वो बीमार पड़ा हुआ है, आप गायबाना दुआ करें कि या अल्लाह इस मरीज बीमार भाई को तू तंदुरुस्ती अता फरमा दे। और इस तरह से आप उमूमी दुआ में सबको शरीक भी कर सकते हैं, अल्लाहुम्मा शफी मर्ज़ल मुस्लिमीन, ऐ अल्लाह तमाम बीमारों को, मुसलमानों के तमाम बीमारों को तू शिफा अता फरमा दे। तो इस तरह से तमाम मुसलमान बीमारों के लिए आपने इकट्ठा गायबाना दुआ कर दिया और अजर व सवाब के मुस्तहिक हो गए। इसी तरह से अल्लाहुम्मा रहम मौतल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा ग़फिर लि मौतल मुस्लिमीन, या अल्लाह मुसलमानों में से वफात पा जाने वालों पर तू अपना रहम करम फरमा, या अल्लाह तू उनकी मगफिरत फरमा दे। जब आप इस तरह की दुआ करते हैं तो तमाम बहुत सारे मुसलमानों एक बड़ी तादाद के लिए
आप गायबाना दुआ कर लेते हैं। एक हदीस इस सिलसिले में, बल्कि दो हदीसें पढ़ के फिर दर्स मुकम्मल कर लेते हैं। وعن ابي الدرداء رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد مسلم يدعو لاخيه بظهر الغيب الا قال الملك ولك بمثل رواه مسلم। ابو الدرداء رضي الله عنه, इनका नाम उमर है, तो उमर अबू الدرداء رضي الله عنه कहते हैं कि उन्होंने رسول الله صلى الله عليه وسلم को फरमाते हुए सुना कि कोई भी मुसलमान बंदा जब अपने मुसलमान भाई के लिए उसके पीठ पीछे गायबाना तौर पर दुआ करता है तो एक फरिश्ता मुकर्रर होता है और कहता है कि तुझे भी इसी तरह मिले, तुझे भी इसी तरह मिले। तो गोया हम अपने मुसलमान भाई के लिए दुआ करते हैं और फरिश्ता हमारे लिए दुआ करता है। ये गायबाना दुआ की फजीलत है। गोया आप अगर अपने बीमार भाई के लिए आप दुआ करते हैं कि अल्लाह उसे शिफा दे दे, तो आपके अंदर कोई बीमारी है तो उसके लिए फरिश्ता दुआ करता है कि अल्लाह इसे भी शिफा दे दे। आप अपने मुसलमान जरूरतमंद भाई के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह उसकी जरूरत की तकमील फरमा दे, तो फरिश्ता आपके लिए दुआ करता है अल्लाह इसकी भी जरूरत की तकमील फरमा दे। आप अपने मुसलमान भाई के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह उसे जन्नत नसीब फरमा, उसे जहन्नम से महफूज कर ले, तो फरिश्ता आपके लिए दुआ करता है कि या अल्लाह इसे भी जन्नत नसीब फरमा और इसे भी जहन्नम से महफूज फरमा दे। तो ये कितनी बड़ी बात है कि फरिश्ते जो अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं, जो मासूम हैं, जो गुनाह नहीं करते, अल्लाह ताला जिनकी दुआओं को सुनता है वो आपके लिए दुआ करते हैं। तो अगर आप गायबाना दुआ करेंगे तो फरिश्ता आपके लिए दुआ करेगा। इसी तरह से अबू दर्दा रज़ी अल्लाहु अन्हु की हदीस है, कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे दावतुल मरइल मुस्लिम लिअखीही बिज़हरिल ग़ैब मुस्तजाबा عند رأسه ملك مؤكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك المؤكل به آمين ولك بمثل। ये भी सही मुस्लिम की हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक मुसलमान आदमी की दुआ जो अपने मुसलमान भाई के लिए उसके पीठ पीछे हो, गायबाना तौर पर हो, तो ये मकबूल दुआ है, इसे अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। उसके सिरहाने एक फरिश्ता मुकर्रर होता है, जब जब ये अपने भाई के लिए किसी भलाई की दुआ करता है तो वो मुकर्रर फरिश्ता कहता है और तुझे भी अल्लाह इसी तरह अता फरमाए, और तुझे भी अल्लाह ताला इसी तरह अता फरमाए, और फरिश्ता इसकी दुआ पर आमीन कहता है। तो ये बहुत अहम इबादत है और इस इबादत में बहुत सारे लोग कोताह हैं, इसलिए हमें अपने भाइयों के लिए उमूमी दुआ भी करना चाहिए और खुसूसी दुआ भी करना चाहिए। उसमें हमारा अपना फायदा बहुत ज्यादा है, अल्लाह ताला की तरफ से इसके फजाइल हैं और फरिश्ते उस पर आमीन कहते हैं और हमारे लिए दुआ करते हैं। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला तमाम अहले ईमान मर्दों और औरतों को उनकी दुनिया और आखिरत के खैर का इंतजाम फरमाए, उन्हें दुनिया में भलाई अता करे, आखिरत में भी भलाई अता फरमाए और जहन्नम के अजाब से उनकी हिफाजत फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। وصلى الله على نبينا وسلم।